बाइक आई है सर्विस पे और ये देखो हमारी बाइक का क्या क्या सामान खुल गया। हमने ये ब्रेक शू चेंज करवाने हैं इसके बाइक के और ये क्लच का काम हो रहा है हमारी बाइक में। ये देखो ये क्लच वलच खोल के सामान लगा दिया हमने। और आइए मिस्त्री, ये मारा चोर मिस्त्री ऐसा ही है, ये काम पाम इसको आता नहीं है, सब चीज खोल के फेंक दिया। कह रहा है कि मैं बांधू कैसे? अब बताओ ये बताया बांधू कैसे? मैं वहां बता अब खोल के ऐसी दिए ये बनेगी कैसे? तो हमारी गाड़ी का सामान आ गया है। ये है हमारी गाड़ी का क्लच प्लेट का डब्बा जो हीरो का सामान गिरवा रहे हैं। हीरो की हमारी गाड़ी हीरो का सामान गिरवा रहे हैं। ये हमारे ब्रेक है हीरो के और ये इसकी पन्नी है हीरो की पन्नी। और ये हमारे भाई ने इसका ब्रेक शू का हेड साफ कर दिया, बिल्कुल एकदम चमचमा दिया। दोनों को फिट करवाते हैं और फिर दिखा रहे बाइक चमचमाती हुई एकदम धुलवा के करवा देते हैं इसको नहीं।